नमस्कार दोस्तों, एक बार बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने डॉक्टर शुभ शास्त्र के चैनल पर। जैसे कि आप देख रहे हो, आज मैं आपको एक ऐसी सिरप के बारे में बताने जा प्रीवियस कई वीडियोस में मेरे कई प्यारे प्यारे सब्सक्राइब फ्रेंड्स के कमेंट्स आए कि सर मेरे बच्चों को ऐसी सर्दी खांसी जुकाम टाइप की प्रॉब्लम रहती है, उनका नाक चोक हो गया है, उनको काफ़ी सर्दी की प्रॉब्लम यानी कि रेस्पिरेशन में काफ़ी दिक्कत आ रही है, सांस लेने में काफ़ी समस्या हो रही है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स उनको झेलना पड़ रहा है, साथ में फीवर भी है। सर मुझे क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए? तो मैं आपको आज सॉल्विन कोल्ड डीएस सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। कई लोग इसके बारे में जानते होंगे, तो मैं आपको पूरी जानकारी देने जा रहा हूँ। जो लोग नहीं जानते इसके बारे में जान ले। बहुत ही अच्छी सिरप है सॉल्विन कोल्ड डीएस, जिसको जिनके भी बच्चों को किसी प्रकार का बुखार, सर्दी, खांसी, नजला, जुकाम, कुछ भी यानी कि रेस्पिरेशन से कोई भी प्रॉब्लम है या कुछ भी उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है, नाक जाम में, सर में दर्द है बच्चे के जुकाम की वजह से और बुखार, काफी फीवर है, तो आप सॉल्विन कोल्ड डीएस दीजिए। बच्चे को छींक आ रही है, बच्चे को खांसी आ रही है, कुछ भी प्रॉब्लम है छोटे बच्चों को, तो आप दे सकते हैं। काफी अच्छी सिरप मानी जाती है। जितने ही बड़े बड़े अच्छे स्पेशलिस्ट डॉक्टर होते हैं सॉल्विन कोल्ड डीएस को प्रिस्क्राइब करते हैं बच्चों के लिए। इप्का इसको बनाती है, बहुत ही अच्छी, बहुत ही ब्रांडेड कंपनी, बताने की जरूरत नहीं है। ये इसमें जो आपको कंपोजिशन मिलता है मैं आपको पढ़ के बता दूं। इसके अंदर आपको पैरासीटामॉल जो है वो 250 mg मिलता है, साथ में फेनिलप्राइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg है और क्लोरोफेरामाइन है 2 mg। ये इसकी जो फ्लेवर्ड होती है वो मेंथोलेटेड बेस होती है, यानी कि बच्चों के लिए जान के इसको मेंथोल के बेस में बनाया जाता है कि बच्चे इजिली आराम से पी ले और कोई भी नखरा ना करें। तो काफी अच्छी सिरप है बच्चों के लिए। जिनके बच्चे भी 5 साल से नीचे अगर हैं, यानी कि आपको 2 साल के ऊपर ही देना है, क्योंकि 2 साल के नीचे बच्चों के लिए ड्रॉप चलती हैं। तो आप 2 साल से ऊपर जिसके भी बच्चे हैं और 10 साल के अंदर, क्योंकि 10 साल के ऊपर तो आप टैबलेट दे सकते हो, तो जिनके भी बच्चे 2 साल से 10 साल के बीच में हैं, तो जिनके बच्चों को प्रॉब्लम है, सर्दी, खांसी, छींक, जुकाम, बुखार, कोई भी रेस्पिरेटरी रिलेटेड प्रॉब्लम या कुछ भी दिक्कत आ रही है, बच्चों को बहुत दिनों से सर्दी खांसी लगी हुई है, अभी तो वैसे मौसम चेंजेस हो रहा है तो काफी ऐसे बच्चों को सर्दी खांसी और नजला टाइप की दिक्कत लगी रहती है, तो आप अपने बच्चों को दे सकते हो। 2 साल से लेके 5 साल के बच्चों की जो डोजेस रहेगी वो आपकी रहेगी। मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ कि आपको कितना कितना देना है। ये कुछ इस प्रकार से सिरप है। आप जब भी अपने बच्चों को दोगे तो 2 साल से 5 साल के बीच में आप बच्चों को 5 ml देंगे। 5 ml दिन भर में 2 बार सुबह शाम आपको देना रहेगा। 5 ml देखिए, ये दूसरी जो लाइन है वो 5 ml होती है। पहली लाइन आपकी 2.5 ml होती है, दूसरी 5 ml और तीसरी जो होती है वो 10 ml होती है। तो आपको 5 ml 2 से 5 साल के बच्चों को दिन भर में 2 बार सुबह और शाम में देना है। 2 से 3 दिन के अंदर, यानी कि 2 ही दिन में आपके बच्चों को काफी रिलीफ, आराम हो जाएगा। जिनके बच्चे 5 साल से ऊपर है तो 5 साल से लेकर 10 साल के बीच में अपने बच्चों को 5-5 ml दिन भर में 3 बार आपको देना है, सुबह, दोपहर और रात में सोते समय। ये डोजेस रहेगी। काफी बेस्ट सिरप है, इप्का इसको बनाती है, जैसे कि मैंने बता दिया। और इसकी जो एमआरपी प्राइस है वो 47 रुपए 47 रुपए की है। एक्सपायरी डेट देख के लेना, लंबा होना चाहिए, नियर बाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बच्चों का मामला है। 47-47 रुपए में आपको नियर बाई जो भी अच्छी मेडिसिन शॉप है वहां पे आपको मिल जाएगी। अगर नहीं मिलती है तो नेटॉक्स लैब से इजिली ऑर्डर करके मंगा लेना, वरना तो मैं कहूंगा आप नियर बाई ही अपने जहां पे ट्राई करें वहां पे मिल जाए, क्योंकि ये सब ऐसी चीजें हैं, इसमें देरी नहीं होनी चाहिए। बच्चों के मामले में तुरंत उनको रिलीफ होना चाहिए, तो आप तुरंत लेके सॉल्विन कोल्ड डीएस सिरप, पेडियाट्रिक बेस्ट सिरप है बच्चों के लिए। आप 2 साल से लेकर 10 साल के बीच में बच्चों को दे सकते हो। जैसे मैंने डोजेस बता दिया उस हिसाब से देना है। कोई भी इससे आपका क्वेश्चन रहता है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपको जवाब दूंगा विद इन 24 आवर्स के अंदर फ्री होके। जो मेरी नई वीडियोस पढ़ा करे आप उस पर तुरंत अर्जेंट रिप्लाई पा सकते हो, 2 से 3 घंटे के अंदर मैं वहां रिप्लाई करता हूं। जो मेरी नई वीडियोस पढ़े आप उस पर कमेंट कीजिए, आपको तुरंत रिप्लाई मिलेगा 2 से 3 घंटे में। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करो, कोई भी सवाल है नीचे कमेंट करके पूछो। शेयर उनको करो जिनके बच्चे छोटे हैं, जिनको नीड है, जिनके बच्चों की तबीयत नहीं सही है, तो उनको इसके बारे में पता चलना चाहिए। तो अवेयरनेस फैलाइए, आपका काम है, शेयर फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। चैनल में पहली बार आए हो, वीडियो को पहली बार देख रहे हो, तो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के जाए। फिर रोज शाम को 5 बजे आपकी अच्छी अच्छी मेडिकल लाइन में वीडियोस लेके आते, तो आप देख सको अपने डॉक्टर शमशाद के द्वारा अच्छे अच्छे वीडियोस। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। कोई भी सजेशन आप फ्री ऑफ कॉस्ट दो, मैं आपको उसमें वीडियो ला के दूंगा, और या तो आपको कमेंट करके सोल्यूशन दे दूंगा। टिल देन कीप सपोर्टिंग, कीप वॉचिंग टू डॉक्टर शुभम शर्मा। बी अवेयर, बी सेफ।